दोस्तों अगर आपने भी नया स्प्लिट एसी 1.5-2 महीने पहले ही ख़रीदा था और आपका एसी भी खर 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 आवाज़ करता है चलने के बाद, तो आपको उसका फ़िल्टर साफ़ कर लेना चाहिए। और अगर फिर भी ठीक ना हो तो आपको टेक्नीशियन को कॉल करना चाहिए। अभी मैंने फ़िल्टर साफ़ कर लिया अच्छे से और अब मैं आपको बताता हूँ कि इसको लगाते कैसे हैं। जैसे मैं लगा रहा हूँ ऐसे ही इसको सेम निकालते हैं। इसमें साइड में कुछ लॉक्स होते हैं, पहले आपने फ़िल्टर एज़ इट इज़ रख लेना है और ये साइड के ये लॉक हल्के से प्रेस करने हैं और अब आप देखिए ये अपने आप ही नीचे चला जाएगा। ये देखिए इसको लगाना काफ़ी आसान है। अभी देखिए मैं हल्का सा प्रेस करूँगा और ये नीचे अपने आप ही चला जाएगा। ये देखिए ये फिट हो गया। इसको देखिए आप बड़ी आसानी से लगा सकते हैं। अभी मैं आपको ऊपर से भी दिखाता हूँ। ये देखिए ये अच्छी तरह फिट हो चुका है। तो आप कुछ इस तरीके से अपने फ़िल्टर को लगा सकते हैं सफाई करने के बाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग।